खर्राटे की समस्या किसी देश, जाति या स्थान की सीमाओं में नहीं बटी है। संसार के सभी देशों में इसके रोगी मिल जाएंगे। और क्योंकि रोगी इसलिए बोला गया है क्योंकि खर्राटे एक ऐसी समस्या है, ऐसी बीमारी है जिससे ग्रसित व्यक्ति से ज्यादा उसके परिवारजन परेशान होते हैं। तो क्यों होती है खर्राटे की समस्या? इसके मुख्य कारण है मोटापा, अनुवांशिकता के कारण भी होती है खर्राटे की समस्या। एक एज के बाद भी खर्राटे आने लगते हैं। धूम्रपान एवं जो मद्यपान ज्यादा करते हैं उनको भी खर्राटे होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। जो नींद या एलर्जिक दवाइयां लेते हैं तो जिनको बहुत ज्यादा गहरी नींद आती है तो खर्राटे की समस्या होने के चांसेस रहते हैं। और अगर आपको कोई सांस की समस्या है, जैसे साइनोसाइटिस है या कोई एलर्जिक है, उसके कारण भी खर्राटे हो जाते हैं।